तो हेलो गाइस, आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। क्योंकि दिन में मैं वीडियो बना नहीं पाया, थोड़ा काम था और आज सुबह से प्लांट चल रहा है। और जहाँ पर ये जो सीमेंट वाली गाड़ी आई थी और ये खाली होकर जा रही है, थोड़ी थोड़ी दिख रही होगी क्योंकि मेरा कैमरा भी ज़्यादा ठीक नहीं है। और वहाँ कॉलेज में लाइट वाइट जल रही है, अभी अंधेरा हो रहा है, अभी भी प्लांट चल रहा है। ऊपर छत में माल जा रहा है, वो रेत और बजरी मिक्स होकर, क्योंकि छत डल रही है। और उधर पाइलिंग वाली मशीन अपना डीजल पूरा कर रही है, क्योंकि उसको अभी भी पाइल एक दो मारनी है। और उसके बाद मिलते हैं आपसे बाद में। अभी प्लांट भरेंगे हम भी जेसीबी से, और देखते हैं अभी कितने बजे तक प्लांट चलता रहता है। मिलते हैं आपसे बाद में। बाय बाय गाइस।